नमस्कार, एनडीटीवी देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ ऋतु सिंह और प्रदेश का प्रश्न की शुरुआत करते हैं। मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा से आई दर्दनाक खबर ने पूरे देश को झकझोर दिया। खांसी जुकाम के इलाज के लिए दी गई एक साधारण दवा जिसने बच्चों की जान ले ली, और ये जान ले लेगी ऐसा किसी ने सोचा भी नहीं था। लेकिन बीते दिनों छिंदवाड़ा जिले में यही हुआ। कफ सिरप पीने के बाद कई बच्चों की तबीयत अचानक से बिगड़ गई और कुछ की मौत भी हो गई। इस त्रासदी ने एक बार फिर से ये सवाल खड़ा कर दिया है कि क्या हमारे देश में बिकने वाली दवाएं वास्तव में सुरक्षित है, और क्या सरकार और सिस्टम इस तरफ वाकई सतर्क है। छिंदवाड़ा में कफ सिरप से बच्चों की मौत मामले में एक्शन तेज हो गया है। देर रात डॉक्टर प्रवीण सोनी और कंपनी श्रीसन फार्मा के खिलाफ एफआईआर दर्ज कर ली गई है। पुलिस ने डॉक्टर प्रवीण सोनी को हिरासत में ले लिया है। साथ ही जांच के लिए एसआईटी का गठन किया गया है। संबंधित प्रकरण में आपको जैसा कि आपको पता होगा कि छिंदवाड़ा जिले के परासा सब डिवीजन में बच्चों की असामयिक मौत हुई थी। उस संबंध में डिटेल्ड मेडिकल लैब रिपोर्ट्स भी प्राप्त हुई हैं, और लैब रिपोर्ट के आधार पे जो उसमें एक कंपाउंड पाया गया था जो कि परमिसिबल लिमिट से जो ज़्यादा है, उसको ध्यान में रखते हुए ड्रग मैन्युफैक्चरर है वो, और जो डॉक्टर जिसने प्रिस्क्राइब किया था उसके विरुद्ध जो है कार्रवाई की गई। सर, पुलिस टीम कब तक चेन्नई रवाना होगी, और क्या फार्मास्यूटिकल्स कंपनी के अधिकारियों कल ही रात को जो है मुकदमा हमने कायम किया है, और शीघ्र से जल्दी हम टीम हम रवाना करेंगे। सर, प्रवीण सोनी हिरासत में गिरफ्तार हैं? कस्टडी में है। कस्टडी मतलब वो पुलिस कस्टडी में, उनसे पूछताछ की जा रही है, और जल्दी जो है हम आगे लीगल एक्शन लेंगे। धन्यवाद सर, बात करने। प्रवीण सोनी सरकारी डॉक्टर थे, लेकिन निजी क्लिनिक से उन्होंने इन दवाओं को प्रिस्क्राइब किया था। इस मामले में मध्य प्रदेश स्वास्थ्य विभाग ने भी एक्शन लिया है। डॉक्टर प्रवीण सोनी को सस्पेंड कर जबलपुर अटैच किया गया है। आरोप है कि रिपोर्ट आने के बाद भी डॉक्टर प्रवीण सोनी बच्चों को कोल्ड ड्रिफ्ट प्रिस्क्राइब कर रहा था। डॉक्टर को हिरासत में लेने के बाद बीएमओ और पुलिस ने प्रवीण सोनी के क्लिनिक पहुंचकर जांच की। जांच अधिकारी बीएमओ जो है वो पहुंचे थे यहाँ पर क्लिनिक पर। आप देख रहे हैं ये उसी का क्लिनिक है डॉक्टर प्रवीण सोनी का, और यहाँ पर आप गाड़ियों में देख रहे हैं अधिकारी सभी मौजूद है, और सारे अधिकारी जो है वो यहाँ से अब अगली इन्वेस्टिगेशन लोकेशन की तरफ मूव कर रहे हैं। आप जो तस्वीरें देख रहे हैं ये इन्वेस्टिगेटिंग वो टीम है जो लगातार डॉक्टर के जगह जगह पर बनी हुई है। देखिए वो जो क्लिनिक है जो कल तक आपको खुला हुआ नजर आ रहा था, अब वो क्लिनिक भी पूरी तरह से बंद है, और क्लिनिक पर भी अब किसी के भी आने या जाने की उसकी अनुमति नहीं है। और आप जो तस्वीरें देख रहे हैं ये तस्वीरों के अनुसार आपको समझ में आएगा कि किस तरह से यहाँ पर जो टीम पहुंची है वो लगातार कार्रवाई कर रही है। इधर ड्रग कंट्रोलर विभाग भी एक्शन में है। जबलपुर से लेकर छिंदवाड़ा तक छापेमारी कर जहरीली सिरप जब्त की जा रही है। जबलपुर से आई टीम छिंदवाड़ा में सबसे पहले आयुष फार्मा पहुंची, और यहां से 2 कार्टन भरकर 248 कोल्ड ड्रिफ्ट सिरप जब्त की गई। ड्रग इंस्पेक्टर्स की टीम अब पहुंची है पदम कॉम्प्लेक्स। यहाँ पर जो फार्मास्यूटिकल्स की कंपनी है आयुष फार्मा, वहाँ पर ड्रग इंस्पेक्टर्स की टीम पहुंची हुई है। हम आपको तस्वीरों में दिखा रहे हैं। देखिए सायरप के साथ ही में जो दवाइयाँ यहाँ पर बच्चों को दी जा रही थी उसको यहाँ पर जो है उसकी सैम्पलिंग लेने के लिए यहाँ पर पहुँचे हैं, और हो सकता है कार्रवाई के दौरान यहाँ से जो दवाइयाँ हैं उन्हें जब्त भी किया जाए। ये टीम जो है जबलपुर से यहाँ पर पहुँची है। पिछले 3 दिनों से टीम छिंदवाड़ा में है, और ऐसे में यहाँ पर जो कार्रवाई है वो कार्रवाई की जा रही है, जिसकी तस्वीरें इस वक्त एनडीटीवी आपको एक्सक्लूसिव तौर पर दिखा रहा है। आपको तस्वीरों में समझ आएगा कि किस तरह से यहाँ पर 4 सदस्यीय टीम पहुंची है। एक व्यक्ति जो है वो यहाँ पर सारी फाइल्स और जो कागज़ है वो चेक कर रहा है। बचे हुए 3 लोग जो यहाँ पर दवाइयाँ दी जा रही है वो दवाइयों को यहाँ पर वे लोग चेक कर रहे हैं, और साथ ही में ये पता लगाने की कोशिश कर रहे हैं कि जो सैंपल्स आ रहे थे ये कहाँ से आए। देखिए जो क्लोज्ड यहाँ पर कार्टन्स है वो कार्टन्स को भी यहाँ पर खोला जा रहा है। इसके बाद टीम ने न्यू अपना फार्मा पर छापेमारी की। यहाँ से सिरप के जहरीले बैच की 172 बोतलें जब्त की गई। इस वक्त एनडीटीवी की टीम न्यू अपना फार्मा पर मौजूद है। ये छिंदवाड़ा में ही स्थित है, और ऐसे में जो 6 सदस्यीय टीम यहाँ पर पहुंची है उनके द्वारा कार्रवाई की जा रही है। आपको हम तस्वीरें दिखा रहे हैं। यहाँ पर वो सिरप जो कोल्ड ड्रिफ्ट नाम का है, जिसे पीने के बाद बच्चों की मौतें हुई है, उस सिरप को सीज किया गया है। और आप ये जो नीचे एक कार्टन देख रहे हैं उस कार्टन पर आपको रेड सील भी लगी हुई नजर आएगी। वाइट टेप से इस पूरे कार्टन को पैक कर दिया गया है, और उसी के साथ में उसके साथ ये जो एक लेटर है वो भी यहाँ पर
पहुंचे अधिकारियों ने लिखा है और साइन करवाया है यहाँ पर जो फार्मास्यूटिकल का ओनर है उससे कि जो कार्रवाई है बिना दबाव के की गई है। जो यहाँ पर टीम पहुंची है उनके द्वारा यहाँ पर जो भी दवाइयाँ थी उनकी सैम्पलिंग की गई और साथ ही में यहाँ पर जो दवाइयाँ थी जिन्हें जब्त करना था वो जब्त करने की कार्रवाई भी की गई है। न्यू अपना फार्मा पर दवाइयों के उचित दस्तावेज नहीं मिलने पर दुकान को सील भी कर दिया गया। एनडीटीवी की टीम इस वक्त न्यू फार्मास्यूटिकल्स कंपनी के बाहर मौजूद है। आपको हम सबसे पहले तस्वीरें दिखा रहे हैं जो दुकान को यहाँ पर सील किया गया है। आप देखेंगे कि यहाँ पर जो दुकान है उसे भी सील कर दिया गया है। साथ ही में जो 172 बॉटल्स थी वो बॉटल्स को भी यहाँ पर जब्त किया है और ये जो बॉटल्स है इन्हें जब्त इसलिए किया गया क्योंकि ये वो एक्सपायर्ड और कंटामिनेटेड बैच की बॉटल्स थी जो सैम्पलिंग में फेल पाई गई थी और उन फेल्ड बॉटल्स को यहाँ पर लाकर उनकी कार्रवाई जो है वो की गई है। जो आप हाथ में कार्टन देख रहे हैं उस कार्टन को सीज किया गया है और सीज करते हुए सारे कार्टन में जो 172 बॉटल्स थी उनको जब्त किया है। यहाँ पर हमारे साथ ड्रग इंस्पेक्टर मौजूद है, उनसे बात करते हैं। सर, किस तरह से यहाँ पर कार्रवाई को आज पूरा किया गया है? देखिए, हमें जबलपुर के कटारिया केमिस्ट से जो इन्फॉर्मेशन मिली थी कि यहाँ पे जो है छिंदवाड़ा में उन्होंने इसी सेम बैच का कोल्ड ड्रिफ्ट का सेम बैच का जो भोपाल की डिटेल से NS2 घोषित किया गया है वो यहाँ सप्लाई की गई थी। इसके बाद में इनसे हमने सेल और परचेज बिल जो है उनके कॉल ऑफ किए थे और अन्य दवाइयों की भी सेल परचेज कॉल ऑफ किए थे, जिसमें इन्होंने जो सेल परचेज दिए थे उसमें काफ़ी कुछ डिस्क्रिपेंसीज मिली हैं और दूसरे भी कई वायोलेशंस मिले हैं, जिसके आधार पर आज दुकान को सील कर दिया गया। छिंदवाड़ा के छोटी बाजार स्थित आशीर्वाद मेडिकल स्टोर पर भी छापेमारी कर कोल्ड ड्रिफ्ट सिरप की 30 बोतल बरामद की गई। टीम छोटी बाजार के आशीर्वाद मेडिकल स्टोर्स में छापेमारी की कार्रवाई कर रही है। अगर हम आपको दिखाएं, आप देखें जबलपुर से आई औषधि कंट्रोल स्वास्थ्य विभाग की टीम है जो लगातार यहाँ पे सैंपल्स को इकट्ठे कर रही है, कफ सिरप की यहाँ पे जांच कर रही है। आप देख सकते हैं यहाँ पे जो औषधि नियंत्रण विभाग के जो अधिकारी हैं जो कि जबलपुर से यहाँ पे टीम आई है, 4 सदस्यीय टीम है। लगातार आप देख सकते हैं इस तरफ सैंपल्स को और दवाइयों के सैंपल्स को यहाँ पे चेक कर रही है। छिंदवाड़ा के इन मेडिकल स्टोर्स पर जबलपुर के डिस्ट्रीब्यूटर कटारिया फार्मास्यूटिकल से कोल्ड ड्रिफ्ट का वही बैच पहुंचाया गया था जिससे बच्चों की मौत हुई थी। जबलपुर में कटारिया फार्मास्यूटिकल्स को भी सील करने की कार्रवाई की गई। छिंदवाड़ा में जो बच्चों की मृत्यु का समाचार प्राप्त हुआ था जिसमें कोल्ड ड्रिफ्ट सिरप का संलिप्तता समझ में आ रही थी, तो उसका समाचार प्राप्त होते ही इनका जो जांच करी गई थी उसमें जो स्टॉक था यहाँ से सप्लाई पाई गई थी कोल्ड ड्रिफ्ट सिरप की, तो तुरंत जो भी स्टॉक था उसको सीज कर दिया गया था। चेन्नई से इनने 660 सिरप बुलवाई थी जिसमें से 594 छिंदवाड़ा भेजी जा चुकी थी, जिसकी जांच वहाँ पर हो रही है। बाकी इनके पास जो 66 सिरप का स्टॉक था तो उसको उसमें से 50 को पहले फ्रीज कर दिया गया था और 16 को भोपाल टेस्टिंग के लिए भेज दिया गया था। तो अभी रिपोर्ट प्राप्त हुई है कि जो टेस्टिंग के लिए भेजी गई थी वो कोल्ड ड्रिफ्ट सिरप अमानक पाई गई है, इसलिए बाकी सभी को सीज कर दिया गया है और दुकान को भी सीज कर दिया। में छिंदवाड़ा में जो कप सिरप के माध्यम से 13 बच्चों की मौत हुई है, इस तरीके की घटना भी घटित हुई थी। तो उन कप सिरप की सप्लाई यहाँ जबलपुर से कटारिया ये जो फार्मास्यूटिकल हैं यहाँ से की गई थी। तो ये जानकारी मिली तो कलेक्टर महोदय एवं SDM महोदय के निर्देशन में अग्रिम कार्रवाई जांच किए जाने तक हमने जो गोदाम जिसमें दवाइयाँ रखी हुई थी उसको सील कर दिया गया। छिंदवाड़ा में जिन बच्चों की मौत सिरप के इस्तेमाल के बाद हुई थी उनका पोस्टमार्टम नहीं करवाने को लेकर लगातार सवाल उठ रहे थे। आखिरकार प्रशासन नींद से जागा। छिंदवाड़ा में शनिवार को दफनाई गई 2 साल की योगिता ठाकरे के शव को दोबारा कब्र से निकाला गया और पोस्टमार्टम करवाया गया। छिंदवाड़ा में कोल्ड ड्रिफ्ट सिरप पीने से 11 बच्चों की मौत हो चुकी है। कल नागपुर में योगिता ठाकरे जो कि 2 वर्षीय बालिका थी जिसकी कल नागपुर में निजी अस्पताल में मृत्यु हो गई थी, कल बड़कुही में शाम को परिजन उसे लेके आए थे। आप देखें कि अभी छिंदवाड़ा जिला अस्पताल में हम इस समय मॉर्चरी होम के बाहर खड़े हैं। यहाँ पे योगिता ठाकरे का शव लाया गया है। आपको बता दें कि कल योगिता के परिजनों ने योगिता का अंतिम संस्कार कर दिया था, लेकिन आज प्रशासन की मौजूदगी में कब्र से योगिता का शव बाहर निकाला गया। सिरप से जान गंवाने वाले बच्चों के पोस्टमार्टम नहीं करवाने पर NDTV भी लगातार सवाल पूछ रहा था। आखिर बच्ची का पोस्टमार्टम करवाने का फैसला ले लिया गया। इस फैसले में इतनी देरी क्यों हुई, इसे लेकर छिंदवाड़ा ADM से हमने सवाल किया। अभी तक पोस्टमार्टम नहीं हुआ था लेकिन अब पोस्टमार्टम करवा रहे हैं। जी। क्या कारण है सर? और बायोप्सी भी करवा रहे हैं, किडनी की बायोप्सी भी। पर अब अभी तक पोस्टमार्टम की मांग ही उठ रही थी पर करा नहीं रहे। ये पुराने केस थे, उस समय कोई डिमांड नहीं थी। जी, लेकिन कुछ फैमिलीज का ये कहना है कि हम चाहते थे पोस्टमार्टम हो लेकिन करवाया नहीं गया। नहीं, ऐसा कोई था, ऐसी कोई डिमांड। कोल्ड ड्रिफ्ट सिरप से बच्चों की मौत का आंकड़ा अब बढ़कर 14 पहुंच गया है। इस मामले में लगातार कार्रवाई की जा रही है।
चेन्नई के श्रीसन फार्मा के खिलाफ भी कड़ी कार्रवाई की तैयारी कर ली गई है। एनडीटीवी के लिए जबलपुर से संजीव चौधरी के साथ छिंदवाड़ा से निहारिका शर्मा और शाश्वत शर्मा की रिपोर्ट। तो देखिए, मुद्दा बेहद गंभीर है और इसी पर हम बातचीत करेंगे। हमारे साथ पैनल जुड़ रहा है। विनोद शर्मा जी हमारे साथ जुड़ गए, जो कि कांग्रेस के प्रवक्ता है। डॉक्टर अर्चना धवन जी जुड़ गए हैं, जो कि मेंबर है आईएमए की, और डॉक्टर अनुराग मेहरोत्रा जुड़ गए हैं, जो कि सिद्ध हॉस्पिटल के चेयरमैन हैं। इसके अलावा डॉक्टर अवनीत कौर जी जुड़ गए, जो कि वरिष्ठ बाल रोग विशेषज्ञ है। और सबसे पहले मैं डॉक्टर अर्चना धवन जी के पास जाना चाहूंगी। मैम, चूक आखिर कहाँ हो गई? उन परिजनों की मनस्थिति को हम समझ सकते हैं जिन्होंने अपने जिगर के टुकड़े को खोया है, लेकिन सवाल यही उठता है कि आखिर चूक कहाँ हो गई? सबसे पहले तो जिन बच्चों की डेथ हुई इस एपिसोड में, उनके लिए बहुत कंडोलेंसेस और उनके परिवार के लिए कंडोलेंसेस। इससे ज़्यादा ट्रैजिक इवेंट शायद नहीं हो सकता था और ये मेडिकल फ्रेटर्निटी के लिए एक आई ओपनर है। मैं मानती हूँ कि चूक जो मेरे समझ से जिस लेवल पे सबसे पहले हुई है, वो शायद मैन्युफैक्चरर के लेवल पे हुई है, क्योंकि किसी बैच में डाइथाइल प्रोपाइल ग्लाइकोलिक एसिड या जो भी केमिकल नहीं होना चाहिए एक डाइल्यूएंट के तौर पे कफ सिरप में, वो मौजूद था और ऐसी क्वांटिटी में मौजूद था जो बच्चों के लिए जानलेवा रही। तो सबसे पहला शायद जो सारे स्टेक होल्डर्स में जहां एरर मैं समझती हुआ है, वो मैन्युफैक्चरर के लेवल में हुआ है। और इस तरह के एरर का आज के या किसी भी एरा में ना कोई अलाउंस होना चाहिए, ना कोई माफी होनी चाहिए, और ना ही इसको हम किसी भी तरह से एंडोर्स कर सकते हैं। इसके अलावा शायद इस लेवल पे भी मैं समझती हूँ चूक हुई कि बच्चों को जब कफ सिरप प्रिस्क्राइब किया गया, जो मुझे समझ आया फ्रॉम द रिपोर्ट, कि जब जिन डॉक्टर साहब ने जो इन्वॉल्व रहे हैं उन्होंने दवा दी, उसके बाद जब बच्चों की तबीयत बिगड़नी शुरू हुई विदाउट इन्वेस्टिगेटिंग फर्दर और विदाउट जैसे कि इस बात की जड़ तक पहुंचे, उन्होंने और बच्चों को भी प्रिस्क्राइब करी। तो शायद एक किसी लेवल पे इसको भी एक चूक मानेंगे कि अगर आपको पेरेंट्स ने आके बोला कि बच्चों की यूरिन आउटपुट कम थी या वो ठीक नहीं फील कर रहे या जो भी उन्होंने सिम्टम्स बताए होंगे, उसके बाद भी ड्रग देना शायद एक मेडिकल नेग्लिजेंस कहलाएगा। मेरे समझ से यही दो लेवल्स हैं जहां पे इस एपिसोड में मैं देख सकती हूँ कि ये फॉल्टरिंग हुई। नॉर्मली इस तरह की फॉल्टरिंग होती है जब केमिस्ट बिना प्रिस्क्रिप्शन के दवा दे देते हैं, मैन्युफैक्चरिंग कॉम्बिनेशंस गलत होते हैं, मगर इस केस में आई डोंट थिंक ऐसा कुछ शायद हुआ है, क्योंकि इट वाज प्रिस्क्राइब्ड डायरेक्टली बाय अ डॉक्टर और डॉक्टर की प्रिस्क्रिप्शन पे ही दवा दी गई है, और शायद डॉक्टर ने भी डोज और अननोइंगली दी होगी, ये बिना जाने कि इसके अंदर क्या है, विच आई थिंक शायद एक ऐसी चीज है जो शायद हम सब लोग जो मेडिकल फ्रेटर्निटी केस को फेस करें, कि हमें एक ब्रांड ट्राइड एंड टेस्टेड ओवर टाइम हमने देखा कि वो दवा लोगों को ठीक कर रही है और सडनली इट हैज गॉन रॉन्ग, तो वो मैन्युफैक्चरिंग लेवल पे जो परेशानी है वो मुझे लगता है सबसे बड़ा ऑफेंडर है इस केस में। दोबारा मैं आपके पास लौटूंगी, अनुराग जी के पास जाना चाहूंगी। अनुराग जी, जैसा कि मैम जिक्र कर रही थी कि मैन्युफैक्चरिंग और बैच को लेकर उन्होंने जिक्र किया, तो अस्पताल और डॉक्टर की बात की जाए तो उनकी भी कुछ जिम्मेदारी होती है। जब सिरप्स आती हैं या दवाइयां आती हैं तो उसमें अस्पताल डॉक्टर्स की क्या जिम्मेदारी होती है? क्या हम ये समझे कि यहाँ पर उस जिम्मेदारी को नहीं निभाया गया? रीतू सिंह जी, आपने बड़ा अच्छा क्वेश्चन पूछा है ये, लेकिन ये सारा इशू जो ड्रग कंट्रोल एडमिनिस्ट्रेशन को लेकर है, ये एक बार नहीं कई बार हो चुका है। पिछली बार एक विदेश दवा भेजी गई थी, गाम्बिया कंट्री था, वहां भी टेस्ट की थी। तो ये डॉक्टर्स रिलेटेड इशू है ही नहीं, ये मेडिकल जो आपकी ड्रग कंट्रोलिंग एजेंसीज हैं उनके पार्ट पे बहुत बड़ा लेखना है, नॉट लेखना, इनकॉम्पिटेंसी है। जो हेल्थ है बेसिकली ये स्टेट सब्जेक्ट है। जो 7th शेड्यूल है कॉन्स्टिट्यूशन का, उसमें हेल्थ स्टेट में आता है, ड्रग्स कंकरेंट लिस्ट में आता है। मतलब कि सेंटर रेगुलेट तो कर सकता, रेगुलेशन तो दे सकता है, लेकिन उसको इम्प्लीमेंट करने का जो जिम्मेवारी वो स्टेट को होगी। अब जो ड्रग जो कंपनीज हैं जो खासतौर से जो जिनकी प्रैक्टिसेस ठीक नहीं है,
वो ऐसी जगह ढूंढती हैं दवा बनाने के लिए जहाँ पे एडमिनिस्ट्रेशन लैक्स है, जहाँ पे वो अपने ढंग का काम करा सके, उसमें ये परेशानी पैदा होती है। इसमें जो ये मामला उठा है, इसमें डॉक्टर्स का कोई रोल नहीं है। इसमें वो दवा कहाँ बनी और कैसे बन पाई और कैसे मार्केट में आ गई, हु इज रिस्पॉन्सिबल फॉर दिस? वो कंपनी उसको लाइसेंस कैसे मिला? एक फार्मेको विजिलेंस चीज होती है कि आपने कोई दवा बनाई और मार्केट में बेची, उसके बाद उसका फीडबैक क्या आ रहा है। इस तरह की कोई एजेंसी नहीं है हमारे काम पर, है तो होता नहीं कुछ। इट इज रियली शेमफुल फॉर अस, हमारे जो इंडिया वी कॉल आवर सेल्फ फार्मेसी ऑफ द वर्ल्ड, और हमारे यहाँ ये हो रहा है। एंड डॉक्टर्स आर नॉट रिस्पॉन्सिबल, हॉस्पिटल आर नॉट रिस्पॉन्सिबल फॉर दिस। इट इज द ड्रग एनफोर्समेंट एजेंसीज ऑफ स्टेट विच हु आर रिस्पॉन्सिबल फॉर दिस। CDSCO है जो सेंट्रल गवर्नमेंट का है, दे रेगुलेट। अभी बात चल रही थी, मैडम बोल रही थी कि फिक्स डोज कॉम्बिनेशन, उसमें मना है कि नहीं करना है, लेकिन डिफरेंट स्टेट में बन रहा है। कैसे बन पा रहा है? तो बात हो रही है कि जो कफ सिरप को लेकर बातचीत है, इन्हीं चीज को लेकर नहीं है, मिसयूज ऑफ ड्रग है। डेक्सामेथासोन है, कोडीन है, दे आर ओपियोइड्स। वो एडिक्शन वाले पोटेंशियल है, बहुत लोगों ले रहे हैं, उसको बैन हुआ, लेकिन फिर भी मार्केट में मिल पा रहा है। कैसे मिल पा रहा है? जब बैन हो गई है कोई दवा तभी मैन्युफैक्चर हो रही है। कौन मैन्युफैक्चर कर रहा है इसको? ये तो इस तरह का जब बात देखते हैं, जब स्कैंडल्स हो जाते हैं, तो हम इस चीज को, अभी आप फिल्म दिखा रही थी, अब हु आर द एक्टर्स हु आर एक्टिंग दिस फिल्म्स फ्रॉम गवर्नमेंट साइड? नायब तहसीलदार, ड्रग इंस्पेक्टर, हु आर दे? आई डोंट सपोज दे आर क्वालिफाइड एनफ टू एंटर दिस फील्ड टू असेस कि किस तरह की दवाएं, क्या हो रहा है। हम इतने एडवांसमेंट कर रहे हैं, हमारी कंट्री एडवांस में जा रहा है फेज में, हम दुनिया के लिए दवा बना रहे हैं, लेकिन ये हमारे यहाँ हो रहा है। यूएस की दवा, जेनेरिक दवा इंडिया में बनती है, बड़ी कंपनी बनाती है, उनकी FDA के इंस्पेक्टर्स हैं, यहाँ आते हैं अच्छी से अच्छी फैक्ट्री में इंस्पेक्ट करने के लिए, यहाँ सही काम हो रहा है कि नहीं हो रहा। छोटी सी बात वो उठाते हैं उंगली। दे डोंट बिलीव इन इंडिया स्टेशन, दे सेंड देयर ओन टीम। तो हम अच्छे से अच्छा काम कर सकते हैं, लेकिन जस्ट बिकॉज ऑफ लैक ऑफ रेगुलेटरी aspect on our side, we lack in this and we face these which I have. दोबारा आपके पास लौटो कि सर, अवनीत जी के पास जाना चाहूंगी। अवनीत जी, अगर मैं गलत नहीं हूं तो 2023 में भी एक एडवाइजरी आई थी जिसमें 2 साल से कम उम्र के जो बच्चे, उन्हें सिरप ना दिया जाए, ऐसी एडवाइजरी जारी की गई थी। और अगर ऐसा था तो अभी देखिए जितने बच्चों की मौत हुई है, 1 से 5 साल के बीच की इनकी उम्र बताई जा रही है और सभी को एक कफ सिरप प्रिस्क्राइब की गई थी। हाँ रितु जी, 2022 में एडवाइजरी आई थी कि कफ सिरप जो कि फिक्स ड्रग कॉम्बिनेशंस हैं या फिर जिनमें डेक्स्ट्रोमेथार्फन या कॉफ सप्रेसेंट मतलब खांसी को दबाने वाली दवाइयां हैं, उनका इस्तेमाल कम से कम 2 साल से कम वाले बच्चों के लिए बिल्कुल नहीं किया जाना चाहिए। बट ऐसा नहीं है कि दवाइयां हमें कौन सी देनी है, दवाई सिरप दिए जाते हैं, बट ये कॉफ सप्रेसेंट्स जिनसे हम खांसी को दबा देते हैं, उन दवाइयों का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, जो कि हम नॉर्मल अपनी कॉमन प्रैक्टिस में इन दवाइयों को अवॉइड करते हैं, क्योंकि इनसे क्या है कि हमारा जो खांसी है वो हमारी बॉडी का एक मैकेनिज्म है जिससे हम अपनी बलगम को नेचुरल वे से निकालने का तरीका हम आजमाते हैं, या तो वो पॉटी के जरिए या बलगम मुंह के जरिए निकलती है। बट जब हम कॉफ सप्रेसेंट देते हैं तो हम ये सब बलगम को अंदर दबा देते हैं, जिससे हमारे शरीर के बाकी अंगों को, हमारी इंटेस्टाइन्स, हमारी किडनीज, इन सब पे जाके इम्पैक्ट होता है। सो आजकल के टाइम में सारे डॉक्टर्स को इन सब के बारे में पता है कि 2 साल से कम वाले बच्चों को इन दवाइयों का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। स्पेशली कोडीन, फोल्कोडीन, डेक्स्ट्रोमेथार्फन, ये दवाइयां मोस्ट ऑफ द टाइम अब नहीं दी जाती हैं। हाँ, कुछ लोग इनको 5 साल से कम वाले बच्चों में प्रिस्क्राइब कर रहे हैं, बट इनका इस्तेमाल बहुत ही स्ट्रैटेजिकली करना चाहिए और एट द मैक्स इनको अवॉइड करना चाहिए इन सिनेरियोज जहां पे ऐसे छोटे बच्चों के लिए यूज किया जा रहा है। बट मोस्ट इंपॉर्टेंटली, जैसे डॉक्टर अनुराग ने कहा, इनकी डिस्पेंसिंग, इनकी मैन्युफैक्चरिंग, इनकी रेगुलेटरी गाइडलाइंस, हमारे सिस्टम में यहाँ पे एक मेजर फॉल्ट है। जो कंपनियां बना रही हैं उनको रेगुलेशन उन पे आज़मी नहीं हो रही है। जो दवाइयां बेच रहे हैं वो ओवर द काउंटर बेची जा रही हैं। पेशेंट जाते हैं, वो काउंटर पे दवाई मांगते हैं, कॉफ सिरप प्रिस्क्राइब कर दिया जाता है। हमारे सिस्टम को यहाँ पे रेक्टिफाई करने की जरूरत है। चलिए, ये सवाल मैं अर्चना जी से लूंगी, लेकिन उसके पहले मैं विनोद जी के पास जाना चाहूंगी। विनोद जी, आपकी प्रतिक्रिया क्या? देखिए, मेरा आपको नमस्ते, पूरे पैनल को नमस्ते। आज का मुद्दा एक विशेष संवेदना का मुद्दा है। हमारे मध्य प्रदेश में जिस प्रकार से ये हालात बने हैं, जो बच्चे काल के गाल में समा गए,
ये पूरी तरह से एक सिस्टम की फेल्योरिटी है, और उसको किस प्रकार से दबाया जाए और दबाया जाए। क्योंकि आपको बताऊं कि जो स्वास्थ्य मंत्री हैं वो हमारे रीवा से ही है, हम जहां से हैं वहां से स्वास्थ्य मंत्री। जब ये कोल्ड ड्रिंक के बारे में शुरुआती दौर में 3-4 बच्चों की मौत हुई तो उनसे लोगों ने पूछा, उस समय वो रीवा में थे, उन्होंने बयान दिया कि ऐसा कोई नहीं है, कोल्ड ड्रिंक हमने सब जांच कराई है। तो प्रश्न ये उठता है कि सन फार्मा जो तमिलनाडु की कंपनी है, उस कंपनी को क्या किसी मेडिकल स्टोर ने डायरेक्ट खरीद लिया? वो एक सेकंड, उसको किसने पहुंचाया? मध्य प्रदेश के दुकानों तक किसने पहुंचाया? डॉक्टर का ठीक है, कोई कंपनी होती है अपने दवाई को प्रमोट करने के लिए, उसकी पहले खुद की टेस्टिंग होती है, जांच होती है, और जांच होने के बाद उसके एमआर जो होते हैं, मेडिकल रिप्रेजेंटेटिव जिसको बोलते हैं, हम लोग भी जानते हैं, वो डॉक्टरों के पास अपनी दवाइयों की पूरी चीजें बताती हैं। जैसा कि मैडम बता रही थी, कोडीन एक विशेष उसमें तत्व होता है, डाइएथिलीन जिसमें 46% जहर है। ऐसी दवाइयों को किसने अनुमति दी? कौन है वो व्यक्ति? वो डॉक्टर नहीं है। वो डॉक्टर को आज आपने गिरफ्तार कर लिया या कोई ऐसी चीज नहीं। मैं आपको बताऊं ऋतु जी, आपको याद होगा जबलपुर में कोरोना के समय पे एक रेमडेसिविर, जब कोरोना कोविड बहुत ज्यादा आया तो कोविड के समय एक रेमडेसिविर, नकली रेमडेसिविर पानी मिलाकर के बेचते हुए सिटी हॉस्पिटल जबलपुर को पकड़ा गया। एक डॉक्टर मोगा थे, उनको शिवराज सिंह चौहान ने उनके ऊपर रास्ता लगा दी, और शिवराज सिंह चौहान आनंद फानंद में जबलपुर आते हैं और बोलते हैं कि ये व्यक्ति आजीवन जेल में रहेगा। सपन जैन और मोगा आज दोनों छूट गए हैं, दोनों धड़ल्ले से बाहर घूम रहे हैं। तो ये जो चलिए इस पर हम बाद में बातचीत करेंगे। विनोद जी, दोबारा आपके पास लौटूंगी। अर्चना जी के पास मैं जाना चाहूंगी। अर्चना जी, जैसा कि आप पैनल के और भी लोगों को सुना, आपने अवनीत जी को सुना, अनुराग जी को सुना, मैकेनिज्म की बात की जा रही थी कि लाइसेंस मिलने से लेकर बिक्री तक किस तरीके से निर्माण किया जाता है, इन सब में सुधार की जरूरत है। आखिर शुरुआत इसकी कब होगी और कैसे होगी? क्या इस पूरे घटनाक्रम से हमने सबक लिया? मैं समझती हूँ कि जो भी हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट है, जैसे अनुराग सर ने कहा, सेंट्रल गवर्नमेंट एक बेसिक गाइडलाइन दे सकती है, एक रेगुलेटरी बॉडी बना सकती है, और उस रेगुलेटरी बॉडी को अपने स्टेट के लेवल पे एग्जीक्यूट करना या उससे उसकी परफॉर्मेंस को एक ढांचे पे लाना, वो स्टेट का ड्यूटी और रिस्पॉन्सिबिलिटी होनी चाहिए। और इवेंचुअली चाहे सेंटर का रिस्पॉन्सिबिलिटी हो, चाहे स्टेट की रिस्पॉन्सिबिलिटी हो, सबसे पहले एक इंडिविजुअल की, एक मैन्युफैक्चरर की इंटेग्रिटी और रिस्पॉन्सिबिलिटी है। हमारे लिए बहुत आसान है कहना कि सेंटर डिड दिस, स्टेट डिड दिस, सेंटर डिड नॉट डू दिस राइट, स्टेट डिड नॉट डू दिस राइट। एज अ क्लिनिशियन मैं एक एसओपी सेट कर सकती हूँ अपने टीम के डॉक्टर्स के लिए, पर उसको एग्जीक्यूट करना, फॉर एग्जाम्पल, मेरे डॉक्टर की अपनी इंटेग्रिटी है। इसी तरह से let us not take away the basic morality and the basic integrity away from any practice, be it a medical practice, be it a manufacturing system, be it the chain of दवा बनाना, उसको पैक करना, उसको डिस्पेंस करना, उसको डॉक्टर तक पहुंचाना, उसको मरीज तक पहुंचाना। ये सारी चीजों में एक आपकी इंडिविजुअल, एक मैन्युफैक्चरर की इंडिविजुअल इंटेग्रिटी और रिस्पॉन्सिबिलिटी है, और इसको आप किसी के अंदर डाल नहीं सकते। ये एक इंसान की अपनी इंडिविजुअलिटी है। मेरा मानना ऐसा है कि रेगुलेशन स्ट्रिक्ट होनी चाहिए, लेजिस्लेशन होनी चाहिए, सेंटर को बहुत क्लियर गाइडलाइंस बनानी चाहिए, स्टेट को उनको शिद्दत से फॉलो करना चाहिए। ऑल दिस इज देयर, ये होना चाहिए, इसमें तो कोई दो राय ही नहीं है। वी कैन नॉट अलाउ आवर चिल्ड्रन या आवर पीपल या आवर डियर वंस टू डाई इन दिस एज, दिस एरा, जहां पर इतना देश तरक्की कर रहा है, कर चुका है, एंड वी हैव एक एडवाइजरी यहाँ पर बननी चाहिए, रेगुलेटरी बननी चाहिए। हालांकि ये कहा तो जाता है, हालांकि अब देखने वाली बात होगी कि इस पूरे घटनाक्रम के बाद देखिए एडवाइजरी भी जारी की गई, लेकिन कितना इसका पालन किया जाएगा ये देखने वाली बात होगी। बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी मेहमानों का हमारे साथ जुड़ने के लिए। और इसी के साथ इस बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। नमस्कार।